हाय, दिस इज़ रोहन चौधरी एंड आज फिर से एक बार इंडिया मैदान में उतारने वाला है इन द हॉकी वर्ल्ड कप वर्सेस जापान इन राउरकेला फॉर द क्लासिफिकेशन मैच 9th से 16th की रैंकिंग के लिए. एंड इट हैज़ नॉट बीन अ वेरी गुड कैंपेन फॉर टीम इंडिया सो फार. दे स्टार्टेड वेल, स्पेन के साथ जीता, उसके बाद इंग्लैंड के साथ ड्रॉ किया. हमने सोचा कि अच्छा डिफेंसिवली अच्छा है, पर उसके बाद वेल्स के साथ 2 गोल्स कंसीड करना एंड देन न्यूजीलैंड के खिलाफ वो क्रॉसओवर मैच 3-3 लास्ट क्वार्टर में 2 गोल्स कंसीड करके इक्वलाइज़ हुआ न्यूजीलैंड ने किया एंड उसके बाद टाई ब्रेकर में हार जाना. सो इट हैज़ नॉट बीन अ वेरी गुड कैंपेन फॉर इंडिया. पेनल्टी कॉर्नर्स कन्वर्ट नहीं हुआ. डिफेंसिवली दे वर नॉट गुड, कंसीडिंग गोल्स अगेंस्ट वेल्स, न्यूजीलैंड एंड failing to convert the penalty corners. So overall not a very good performance for Team India, but the quest for the future, the upcoming days start from today versus Japan. इसके सामने हमारे इंडियन टीम के लिए एशियन गेम्स आने वाला है, उसके बाद पेरिस ओलंपिक्स है. सो दैट बिल्ड अप स्टार्ट्स फ्रॉम टुडे. एवरीथिंग एल्स वाज राइट, द सेटअप, द इंफ्रास्ट्रक्चर, द फैंस, एवरीथिंग वाज टॉप नॉच. हमने फॉरेन प्लेयर्स, फॉरेन कोचेस से भी बात किया है. दे आर ऑल वेरी हैप्पी विद द इंफ्रास्ट्रक्चर दैट इंडिया प्रोवाइडेड. सो इंफ्रास्ट्रक्चर इज़ नॉट अ प्रॉब्लम एनी मोर. Odisha government have done a brilliant job in all of the setup, but yes, the performance was not up to the mark. टोक्यो में बहुत अच्छा सफलता मिला था हमारे टीम को. उसके लिए एक्सपेक्टेशंस भी बहुत ज़्यादा था. फैंस, एवरी मैच फैंस फील द स्टेडियम. सो बट कई हम एक्सपेक्टेशंस फुलफिल नहीं हुआ टीम के तरफ से. But that build up starts from today versus Japan for the target with Asian Games and Paris Olympics in front, and we are sure that the boys will bounce back and provide and give us much more laurels and glory to cheer for. Keep watching RevSportz. We will cover the semi-finals and finals of the Hockey World Cup, and keep following RevSportz.